हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन की। आज का वीडियो जो है जेकेएसएसबी ने आज एक नोटिफिकेशन निकाला है। आप अगर ऐसा नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो प्लीज़ जाकर www.jkssb.nic.in पर जाकर आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। ये नोटिफिकेशन जो है ये एग्ज़ाम के लिए आई है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा एग्ज़ाम और कब डेट है एग्ज़ाम की, ठीक है। तो अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं, पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों। और वीडियो शेयर ज़रूर करिएगा ताकि बाकी लोगों को भी इस चीज़ का पता चले, ठीक है दोस्तों। वीडियो शुरू करते हैं। जेकेएसएसबी ने नोटिफिकेशन निकाला है। तो इसका सब्जेक्ट क्या है? कंडक्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टाइप शॉर्ट हैंड टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर असिस्टेंट, जूनियर स्केल स्टीनियोग्राफर एटसेट्रा इन परसुएंस टू द एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन नंबर। तो गाइज ये टाइपिंग टेस्ट है, शॉर्ट हैंड टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। किस पोस्ट के लिए? जूनियर असिस्टेंट और कंप्यूटर असिस्टेंट और जूनियर स्केल स्टीनियोग्राफर, जिन्होंने इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई किया था जेकेएसएसबी में 2020 में और 2021 में, यानी 2020 और 2021 में। और जो नोटिफिकेशन नंबर 04, 05, 06 और 07 थी 2020 में, उनका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, शॉर्ट हैंड टेस्ट। और नोटिफिकेशन नंबर 01, 02, 03 एंड ऑफ 2021। और इस साल जिसने ये नोटिफिकेशन 1, 2, 3 में फॉर्म भरे थे, जूनियर असिस्टेंट और जूनियर स्केल स्टीनियोग्राफर, उसका एग्ज़ाम होने वाला है। एग्ज़ाम क्या है गाइस? ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, ठीक है। ये टाइपिंग टेस्ट जिसको आप बोल सकते हैं, ये जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर असिस्टेंट और जूनियर स्केल स्टीनियोग्राफर के लिए है। तो अगर हम बात करेंगे इसकी डेट की, तो ये जो है इसका जो इन्होंने टाइम दिया है 11th ऑफ, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है अक्टूबर। 11th ऑफ अक्टूबर से ये स्टार्ट होगा, ठीक है दोस्तों। तो सब लोग तैयारी इस चीज़ के लिए करें। 11th अक्टूबर से स्टार्ट होगा ऑनवर्ड्स, ठीक है दोस्तों। अब हम यहाँ पे लिखा हुआ है हाउ एवर बैच वाइज, डेट वाइज लिस्ट ऑफ कैंडिडेट शेड्यूल्ड टू पार्टिसिपेट इन द कंप्यूटर बेस्ड शॉर्ट हैंड टेस्ट शैल बी नोटिफाइड। तो अब इसके बाद जो है अलग से नोटिफिकेशन आएगा जिसमें कैंडिडेट्स का लिस्ट आएगा, किस किस का एग्ज़ाम है और कहाँ पे सेंटर्स हैं, ठीक है। तो वो अलग से लिस्ट आएगी। आज का ये वीडियो जो है दोस्तों, ये सिर्फ ये इसका ये मकसद था कि सब लोगों को ये पता चले कि कंडक्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं और कौन कौन सी नोटिफिकेशन है जिनका ये एग्ज़ाम होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैडर भी लिखा है, नेम ऑफ द पोस्ट भी लिखा है, जूनियर स्टीनियोग्राफर, स्टीनियोटाइपिस्ट, जूनियर असिस्टेंट, ठीक है दोस्तों। ये सारे जे&के में होने वाला है। गाइज, ये था आज का वीडियो। उम्मीद है आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई, प्लीज़ इसको दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग द वीडियो। थैंक यू वेरी मच।